sit-in, a form of non-violent protest tactic, isn't new to India nor around the world. It features a non-violent expression of civil disobedience. At times, a solitary board, at times, a sea of dissenters. The demonstrators take over a public place. It can be roads, public squares, grounds and fields, parks, or demonstrators might enter a place of business and remain seated until forcibly evicted. The father of the nation used it to great effect. And the children of the nation Gandhi fathered have risen to reclaim their right to occupy space in protest to the threat of their very citizenship. The national capital Shaheen Bagh has become a symbol of new kind of satyagraha or peaceful demonstration. The unlikely venue for protest against the Citizenship Amendment Act has been bustling with peaceful protesters for more than a month now, with no sign of slowing down. What is even more striking is the involvement of women, some homemakers and some office goers, who have made it a point to register their protest. Our reporters have been constantly tracking the developments from the ground and speaking to protesters. Shaheen Bagh have been on protest for over a month, but we have seen once again the police coming out and appealing that they should move their protest from here somewhere else, and that the police will give them full support to protest somewhere else. We know that the Kalindi Kunj Road has been shut for this very protest in Shaheen Bagh, but women of this area have said that they will not go anywhere. And right now also you can see there's a huge crowd sitting around, and they refuse to move out from this area because for more than a month Shaheen Bagh has been full of people. And the police, the Jamia ACP as well as the SHO from Shaheen Bagh continue to appeal to the protesters that they must move their protest somewhere else, but the women stay here unrelenting. बीजेपी का आरोप है कि यहाँ पर एक तो महिलाएं पैसे लेके बैठी हैं और दूसरा ये जो पूरी प्रोटेस्ट चल रही है इसमें कांग्रेस पैसा लगा रही है। ये बिल्कुल सरासर गलत है। यहाँ कोई भी पैसा लेके नहीं बैठा है। सभी महिलाएं अपनी ईमान से यहाँ आई हैं अपने हक के लड़ने के लिए। और ये कांग्रेस हमें कोई पैसा नहीं दे रही, यहाँ कोई पार्टी ही नहीं आ रही, तो पैसे कहाँ से मिलेंगे? फैमिली से आए हैं, कोई यहाँ से ऐसा नहीं कि फुटपाथ से उठकर आई है। सब यहाँ पे अच्छी फैमिली को बिलोंग करते हैं और खुद ही वो अपना इन्वेस्ट कर रहे हैं पैसे और खुद ही अपना आपको करते हैं। घर से खाते भी हैं और बना के ला के हम लोग सबको खिलाते भी हैं। ऐसी कोई बात नहीं है, हमारा इतने कमजोर नहीं है हम कि किसी के पैसा देने से काम कर। डर हो गया है कि मतलब महिलाएं कुछ ज्यादा आगे बढ़ गई, उनको ज्यादा डर हो रहा है कि शायद ये इतना ज्यादा ना हो जाए कि हमें अपनी कुर्सी छोड़नी पड़ जाए। शाहीन बाग विच हैज बिकम अ सिंबल ऑफ यूनिटी अक्रॉस द कंट्री इज नाउ सीइंग अनदर वेव ऑफ प्रोटेस्ट। इन फैक्ट हु वी हैव फ्रॉम हियर आर पीपल हु हैव कम फ्रॉम पंजाब, दे आर मेकिंग दिस फूड फॉर देयर मुस्लिम ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हु हैव बीन प्रोटेस्टिंग हियर फॉर मोर देन अ मंथ नाउ। आप यहाँ खाना बना रहे हैं, आप किस क्या आप चाहते क्या हैं कि अभी क्या होना चाहिए और ये खाने से आपको क्या लगता है क्या होगा? जो NRC मोदी ने अपना लड़ाउन दी खातर हो करी आ, जो वोटां च वादे करे सी पूरे नहीं करे, दो बंदे 98 बंदियां ते राज कर रहे आ, वो आपदी वोट पक्की करदे आ। जिहड़ी NRC ने मतलब लागू करी आ लोकां ते, उहनूं वापस लवे, जे ना वापस लई ते इहनां दे असीं नाल आ, पंजाब तों स्पैशल चल के आ। आप मना रहे हैं तो आपको लगता है कि आपकी जो मदद है उससे जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं इनको बहुत बहुत मदद मिलेगी इस खाने से, आपको लगता है? जो मैडम ये मतलब मोदी ने दो रजिस्टर लाए ने हुण NRC ते ARC, वो रजिस्टर असीं फाड़ के जावांगे क्योंकि यह मतलब हिंदू भाईचारे नूं इदां लग रहा भी यह साडी मतलब बहुत वड्डी ओ कर रहा, पर यह मतलब इहदा कोई हिंदू नहीं कोई सिख नहीं, अपनी सियासत बरत रहे हैं। सो देयर यू हैव, यू कैन सी
with how much love and respect these people are cooking this food. This is the food which will then be distributed to the women of Shaheen Bagh, who have been sitting here for more than a month with toddlers in tow. They have slogans against women, are very resolute. They are saying they'll not move till the time the government does not roll back CAA and NRC. This is Shwara Paliwal reporting for India Today from Shaheen Bagh with camera person Pradeep. We're here in Shaheen Bagh, an area in the national capital which has become the epicenter of the anti-CAA NRC protests. A predominantly minority-dominated area, the residents have come out on the streets for the last month. As the protest enters the second month, the police is under pressure to vacate this area. But what is it that is driving the residents of Shaheen Bagh, many of them women, to take their protests to the street? Let's try and find out. मुझे बताइए, एक महीना हो गया है जी, अब पुलिस को कह रहे हैं कि इस एरिया को वेकेट कर दीजिए, क्या आपको लगता है जो हो रहा है सही है? क्या आपको नहीं लगता ये प्रोटेस्ट कहीं और आप ले जाए? देखिए, यहाँ से हम नहीं जा सकते, नहीं जा सकते, नहीं जा सकते किसी भी कीमत पे। ये तो सरकार को सोचना है कि जो कानून बनाया गया है CAA, उस कानून को वो वापस ले जो आर्टिकल 14 के अगेंस्ट बनाया गया है। बाकी के दिल्ली के इलाकों में लोगों को तकलीफ हो रही है ऑफिस जाने में, स्कूल जाने में, क्या आपको लगता है इस वजह से आपको बंद करना चाहिए ये धरना या नहीं? हम लोग भी ऑफिस जाते हैं सर, डेली ऑफिस जाते हैं, हम लोग भी डेली ऑफिस जाते हैं, इसी में से निकल के जाते हैं ना सर, अगर हमारे राइट छीने जा रहे हैं और किसी को ऑफिस नहीं पड़ी है। आप ये समझिए कि हम एक महीने से सड़क पे बैठे हैं, क्या सड़क का ये सरकार हमें कूड़ा कबाड़ा समझती है? उनका ना कोई प्रतिनिधि आता है, उनको ये लगता है गो बैक के नारे लग रही। आप सुनिए, यहाँ पे कोई गो बैक के नारे नहीं लगते, हम सबका समान देता है। अगर रिप्रेजेंटेटिव यहाँ आए, आप उनसे बात करेंगे? बिल्कुल करेंगे बात। हम फर्स्ट डे से कह रहे हैं कि सरकार का कोई प्रतिनिधि आए, बात करे। अगर उन्हें आने में यहाँ शर्म आती है तो वो मीडिया कॉन्फ्रेंस करें, वो मीडिया से द्वारा बोले हमसे। आप आए तो सही बात करने, अभी तक कोई आया नहीं सर। ये दूर की तीरें छोड़े जा रहे हैं, अमित शाह कुछ कहते हैं, मोदी जी कुछ कहते हैं, दोनों एक मंच पे आके क्यों नहीं कहते? Now one of the unique aspects of this धरना at Shaheen Bagh is the number of women who are involved in it. ये बताइए मैडम, आप रोज आ रही है पिछले एक महीने से? जी, एक महीने से आ रहे हैं। अब सरकार कहती है इससे आम आदमी को तकलीफ हो सकती है। तकलीफ तो सबको है, लेकिन इसमें एक्शन तो सरकार को लेना चाहिए, हमसे बात करनी चाहिए, आना चाहिए। जब कोई मुद्दा ऐसा आता है तो सरकार आती है, जनता से पूछती है। ये लेडीज जो है यहाँ सारे रियलाइज करती है, वो समझती है, वी आर ऑल एजुकेटेड। अब तक हम लोगों ने बहुत खामोशी से सरकार को वॉच किया, इन्होंने हमारे साथ बहुत सारी ज्यादतियां करी, but now that they have actually come to hurt the constitution of India, we have all come out of our homes and nobody is going to aate rahenge, roz aate rahenge aise jab tak hame clear nahi ho jata ki wapas hoti hai ya nahi tab tak hum aayenge। सरकार कह रही है कि आप में डर फैलाया जा रहा है, किसी की नागरिकता नहीं जाएगी। अगर डर फैलाया जा रहा है तो उस डर को मिटा दीजिए, बस और कुछ नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। बिल फाड़ के दिखा दो सबके सामने, बिल फाड़ के सबके सामने दिखा दो सरकार, हम आ जाते हैं। सरकार अगर बोल रही है कि झूठी अफवाह फैलाई जा रही है, तो वो आकर सुन नहीं कहती है, क्लियर क्यों नहीं करती है कि ये अफवाह है, लिखित रूप में दे दे कि ये अफवाह है। पहली बार इतनी महिलाएं नजर आती है, क्या वजह है कि इतनी महिलाएं इस बार आई है? महिलाएं नजर आई है क्योंकि महिलाओं की ना बच्चों पर आ जाइए, आने वाले भविष्य पे आ जाइए, हमारे संविधान पे आ जाइए, तो हम नजर आएंगे। और अभी तो इतना आए हैं, और अगर आगे से नहीं हुआ तो इससे भी ज्यादा आएंगे। सरकार कह रही है वो सीए नहीं हटाने वाली, तो आप यही बैठी रहेंगी? हमें क्या पड़ा है? सरकार का कहना है आम आदमी को तकलीफ हो रही है, रास्ता आपने बंद कर रखा है। जब हमारे जामिया में गोली मारी, डंडे मारे, पत्थर मारे, जब पता ना हो सरकार को। आप मुझे बताइए, आप स्कूल टीचर हैं, तो आप स्कूल के बाद यहाँ आती हैं? जी हाँ। यू कम हियर आफ्टर स्कूल? यस। कितने दिनों से आ रही है? तकरीबन एक हफ्ते हो रहे हैं, मोर देन। सरकार कह रही है कि अब समय आ गया कि प्रोटेस्ट बंद कर दीजिए, रास्ता खोलने दीजिए ताकि लोगों को तकलीफ ना हो।
सर मैं ये कहना चाहती हूँ कि लोगों को इस रास्ता जो एक रास्ता हमारे देश का बंद हुआ है, एक सड़क जो बंद हुई है, उसकी आपत्ति है लोगों को। सिर्फ मेरा ये कहना है कि इस एनआरसी और सीएए आने के बाद हमारे आने वाले बच्चों के जितने रास्ते बंद होने वाले हैं उसकी तकलीफ जो होने वाली है उसको क्यों नकारा जा रहा है। वी नो हाउ टू डील विद दिस सिचुएशन एंड वी नो हाउ टू स्नैच दिस सिचुएशन इफ वी नो हाउ टू मेक यू स्टैंड एंड सिट ओवर देयर सो वी नो हाउ टू पुट यू डाउन देयर। सारे जहां से अच्छा हिंदू सिता हमारा वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मने सुशीतलाम सस्त श्यामला मातरम वंदे मातरम। ये चीज जो है ना ये मैंने सीखी है जब मैं ये जानती थी कि मेरा भारत ये है। सेवा है, हम इसी तरीके से अपनी जिंदगी और अपने खिलाफ पर वोट के लिए सहारे। क्या कहना चाहती हैं आप? कहना है कि आम आदमी को तकलीफ होता है तो तकलीफ आप न पहुंचा रहे हैं, आपको तकलीफ, आम को तकलीफ, हमको तकलीफ। ये कहा जा रहा है ये सब आंदोलन एक तरह से देश विरोधी ताकतें कर रही हैं। जो जेएनयू में हुआ वो देश विरोधी नहीं था, जो अलीगढ़ में हुआ वो देश विरोधी नहीं था, वो सारे देशभक्त थे जिन्होंने गोलियां चलाई, जिन्होंने डंडे मारे, वो सारे देशभक्त थे। हम चुपचाप सड़क पे बैठे हैं अपनी बात लेकर के कि आप हमसे आइए पूछ रहे हैं तो हम देश विरोधी हो गए। टैग लगा दीजिए कि हम जो है देश विरोधी है। गुस्सा है ये हमारा गुस्सा है, हमारे बच्चों के ऊपर लाठियां मारी है, माओ के कलेजे पे लाठी मारी उन्होंने, लाठी मारी है पब्लिक ये बच्चों के ऊपर लाठी नहीं मारी है, इन माओ के कलेजे पे लाठी मारी है। आग जो फूट गई जिस बच्चे की उसकी भरपाई करेगी, जो लाइब्रेरी में बच्चे बैठे थे जिनके हाथ तोड़ दिए उनकी भरपाई करेगी। हम देश विरोधी है क्योंकि हम चुपचाप प्रोटेस्ट कर रहे हैं और जो दंगाई दंगा कर रहे हैं और जो वहाँ पे यूपी में हो रहा है वो सब देशभक्त हैं, वो बहुत अच्छे देशभक्त हैं। इससे अच्छा तो हम देशद्रोही बन के मरना चाहते हैं। नेता सब देशभक्त, सब देशभक्त, बाकी जितना आदमी सब विरोधी। हमें मस्जिद नहीं चाहिए सर, हमें मंदिर नहीं चाहिए, हमें शांति चाहिए, हमें अपने बच्चों की सिक्योरिटी चाहिए। अरे हम क्या चाहते, अरे हम क्या चाहते, अरे अंबेडकरवादी, अरे लोहियावादी। एंगर फियर बट मोस्ट क्रूशली इट अपीयर्स अ फर्म रिजॉल्व हियर इन शाहीन बाग नॉट टू लीव दिस एरिया डिस्पाइट व्हाट द अथॉरिटीज वुड लाइक टिल देयर इज एट लीस्ट अ डायलॉग ऑन द सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। The Constitution guarantees the right to peacefully assemble and dissent, disagree with laws, government action or police inaction, and history records sit-ins as a powerful tool of change. What began in Delhi's Shaheen Bagh has now had a ripple effect across the country. Children running around waving the tricolour. Men sitting cross-legged holding on to posters. But mostly women. Middle-aged and elderly, in a multi-hued huddle, but all sitting in protest. Delhi's Seelampur area is staging a Shaheen Bagh-style indefinite sit-in protest. Women are at the forefront. As they sit in, they chant against a law that they fear might question their citizenship. Voices soon shift to the popular and often contentious chants of Azadi, seeking freedom from heavy-handed approach of the government. The air a mix of fervor and anger. तरीके से हम उन्हें देख के empower हुए हैं क्योंकि जो कानून है उसे वापस नहीं लिया गया है, जैसे कि हमारी मांग है कि उस CAA और NRC को वापस लिया जाए, तो कहीं ना कहीं हम उन्हें देख कर कि हाँ भाई जब सरकार अगर देखिए जेंट्स अगर रैली वगैरह निकाल रहे हैं तो उसमें हिंसा हो रही है जैसा कि न्यूज़ में दिखाया जा रहा है, तो हमने सोचा कि ना हम भी साइलेंट प्रोटेस्ट करें जिससे हमारी बात सरकार तक पहुंचे। इन अनदर पार्ट ऑफ द सिटी क्वाइट क्लोज टू शाहीन बाग स्टूडेंट्स एंड लोकल रेजिडेंट्स कंटिन्यू टू असेंबल पीसफुली नियर जामिया यूनिवर्सिटी। अनदर प्रोटेस्ट दैट टेक्स इट्स इंस्पिरेशन फ्रॉम शाहीन बाग सिट-इन प्रोटेस्ट। With that, we're going to slip into a quick break. To stay with us, we're going to keep the focus on the protests across the country
against CAA. The protests, spearheaded by the women of Delhi Shaheen Bagh, have inspired and mobilized women in various parts of the country, getting together just like that, non-violently, occupying public space to show solidarity and make their voice heard. Prayagraj, Pune, Mangalore, Gaya, Kolkata, Shaheen Bagh is everywhere. The same sentiment resonates with all of them as they occupy roads and maidans to register their protest. Hundreds of women and children, armed with their slogans and determination, are breaking stereotypes built around Muslim women. Here we are in Pune, in Kolwa area. Here we can see women from Muslim community, maximum from Muslim community, they are here and they are protesting against the CAA, NRC and NPR, and this is the 7 day of their continuous protest. Now it's almost 10 in the night and still you can see hundreds of women along with their kids and their family members, they are here. We come in shifts. There are working ladies also, there are homemakers also, ladies with small children also. We have given them, taken their suitable times, and they come accordingly. But here the crowd is as it is. कि आप सारी महिलाएं यहाँ पर हैं, तो घर के तरफ कौन ध्यान दे रहा है? देखिए मैं मेरी example देके बताती हूँ. मैं college में पढ़ाती हूँ. मेरे college का time 7:30 to 1 रहता है. तो मैं सुबह में उठ के हमारा सब प्रार्थना वो करके सुबह में पूरा कुकिंग करके मैं कॉलेज के लिए जाती हूँ और 1:30 बजे तक मैं यहाँ धरने में जाती हूँ और देख रहे जब से मैं इधर हूँ दिन भर का कुकिंग करके आती घर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारे और घर में से भी पूरा सपोर्ट है हमको और ऐसा ही हमारी हर बहन करती है. Is it true that the kids also sleep over here with you? Yeah. Yes, it is 100% true that the kids also sleep over here because there are lots of ladies. Me myself, I am sleeping here for the past 3 days. 24/7, I am present over here. Talking about the refreshment of food or other things, yeah. What kind of arrangements are there? I mean, like we are providing them the logistic support. As well as we are trying to divert the traffic as well. I mean, like arranging that there shouldn't be any the traffic stuck down in the area. We are managing with the traffic, and apart from it, we are providing whatever these ladies, those who are there, those who are in the protest, we are providing them with the food or the snacks and water and other requirements. We are sure we can say this, that the Modi government, the BJP government, they have united us more. The more people are joining us, the more we are uniting. We have come to one platform. We would have never sat and slept and ate together. This has brought us more communal harmony over here. Yeah, that's true. People we didn't know also, we had differences that came and they got resolved over here and we came more closer. महिलाओं के जो बेसिक मुद्दे हैं, सुरक्षा का मुद्दा है, शिक्षा का मुद्दा है, स्वास्थ्य का मुद्दा है, रोजगार का मुद्दा है, उन तमाम मुद्दों को छोड़ करके सरकार हमें गुमराह कर रही है. 5 दिन के 50 दिन हम बैठ रहे हो तो हम लोग बैठेंगे. आज जुमे का दिन था, तमाम महिलाओं ने दुआएं मांगी कि इनके दिल में ऐसा जज्बा पैदा हो कि इस काले कानून को हटाएं. हम माँ बने यहाँ 19 दिन से धरना पे हैं और हम लोग अभी एक मंडे को भी उपवास रखेंगे. सब विरोध हम लोग का अहिंसात्मक विरोध है. हम लोग कभी किसी भी तरीके के हिंसा में नहीं लिप्त है और ये हम लोगों का यहाँ पर भी अनिश्चितकालीन धरना वो अहिंसा से ही है. हम अपना काम पहले खत्म करते हैं उसके बाद हम धरना पे आते हैं. हम लोग जनता, हम लोग को देश बचाना है क्योंकि हमको दिन में टाइम नहीं मिलता है सर. हम अपना वक्त निकाल करके शाम में आ रहे हैं क्योंकि हम बिजी रहते हैं, मेरा शॉप है, बट हम इस टाइम हमको टाइम मिल रहा है, हम आएंगे अपने देश को बचाने के लिए. अब तो औरतें सड़क पे आ चुकी हैं और औरतें उस वक्त तक दम नहीं लेंगी जब औरतें आ जाती हैं सड़क पे. तो इसका मतलब ये कि इस मिशन में कामयाब होना है क्योंकि औरतें बहुत मुश्किल से सड़क पे आती हैं. Kolkata are sitting on protest in Park Circus Maidan in the heart of Kolkata. Several women from different communities have gathered here.
जो बैठे हैं, लेडीज लोग बैठे हैं, वुमेन है, हम लोग माँ है, हम लोग बहन है, हम लोग बहू है, हम लोग इतना सोचिए कि ये जो हम लोग हैं, हम लोग अगर घर से बाहर निकले तो बहुत ही प्रॉब्लम है, तभी बाहर निकले। देखिए, बीजेपी हमेशा यही बोलने की कोशिश कर रहा है कि यहाँ पे सिर्फ मुसलमान फाइट कर रहे हैं, सिर्फ मुसलमानों को NRC CAA और NPR से प्रॉब्लम है। मैं एक स्टूडेंट होकर ये बताना चाहती हूँ कि वो JNU या JU या AMU पे जो हमले कर रहे हैं, उन सबके विरोधिता में मैं खड़ी हूँ। जिसे 100 साल की रिकॉर्ड तोड़ सर्दी भी ना बुझा सकी, वो आग हूँ मैं। 1 महीने से सोई नहीं, वो रात हूँ मैं। 6 दिन की बच्ची भी है जिसमें शामिल, वो जज्बात हूँ मैं। 6 दिन की बच्ची भी है जिसमें शामिल, वो जज्बात हूँ मैं। करोड़ों लोगों की आवाज हूँ मैं। कान खोल के सुन लो शाहीन बाग हूँ मैं। कान खोल के सुन लो शाहीन बाग हूँ मैं। With that, it's a wrap on this edition of In Depth. Do stay with us. Up next is To The Point.